नमस्कार दोस्तों, सभी दर्शकों का हमारा YouTube चैनल में स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम कार एम्पलीफायर रिपेयर करना सीखेंगे और कार एम्पलीफायर में क्या फॉल्ट है, चलिए हम इसको पहले टेस्ट करके देखते हैं। तो जैसे कि ये नेगेटिव पॉजिटिव की वायर है और हमारे पास एक 7 एम्पियर की एक बैटरी है और इस बैटरी पर हम नेगेटिव पॉजिटिव को कनेक्ट करके एक बार ऑन करके देखते हैं इसमें फॉल्ट आखिर क्या है। ठीक है, तो इस तरह से हम पता करेंगे सबसे पहले, और पता करने के बाद हम इसकी रिपेयरिंग करके दिखाएंगे। ठीक है, तो यहाँ नेगेटिव पॉजिटिव हम कनेक्ट कर चुके हैं और यहाँ हमारे एम्पलीफायर पर देख सकते हैं पावर आ चुकी है। ठीक है, अब चलिए हम एक बॉक्स को कनेक्ट कर लेते हैं। तो बॉक्स जो है हमारे अभी मौजूद है, हम इसमें एक कनेक्ट कर लेते हैं। ठीक है, और उसके बाद हम चेक करके देखते हैं। तो चलिए देख सकते हैं हम यहाँ एक छोटा सा बॉक्स जो है कनेक्ट करके रखे हैं, लेकिन देख सकते हैं इसमें कोई भी प्रकार की वॉल्यूम नहीं आ रही है। ठीक है, अब यहाँ से हम जैसे ही पावर अप डाउन करते हैं, ऑक्स करते हैं, लेकिन फिर भी हमारी कोई भी वॉल्यूम देखने को नहीं मिल रहा है। वॉल्यूम प्लस कर रहे हैं फिर भी हमारी कोई भी साउंड इसमें नहीं आ रही है। तो साउंड की प्रॉब्लम है। चलिए हम इसे सबसे पहले खोलते हैं और खोल के देखते हैं इसमें कौन सी आईसी लगी हुई है। ठीक है, तो सबसे पहले चलिए हम खोलते हैं। इसमें इसकी जितनी भी स्क्रू थी पहले हम खोल के रखे हैं। ठीक है, केवल इसकी ढक्कन जो है हमें उतारना है। और देख सकते हैं यहाँ जो आईसी लगा हुआ है, ये बड़ी आईसी लगी हुई है दोस्तों, और इसका जो नंबर है वो आपको हम दिखाते हैं। ठीक है, यहाँ हमें 9386 का ये आईसी देखने को मिल रहा है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस आईसी को जो है रिमूव करेंगे और इसकी जगह हम दूसरा आईसी लगा के सबसे पहले देखेंगे। अगर आईसी की फॉल्ट है दोस्तों तो बिल्कुल 100% ये ठीक हो जाएगी। ठीक है, तो चलिए हम यहाँ से कार्ड को हम बाहर निकाल देते हैं। ठीक है, ये कार्ड जो है हमारी बाहर निकल चुकी है और इस आईसी में देख सकते हैं दोस्तों बहुत ही पतला पतला इसमें सर्किट लगा हुआ है। तो इसे खोलने में हमें बहुत सारी मेहनत लग सकती है। तो चलिए हम अच्छी तरह से इसको ध्यानपूर्वक से खोल लेते हैं और फिर आपको हम चेक करके दिखाते हैं। ठीक है, तो चलिए हम आईसी लगा के मैं रेडी कर चुके हैं। देख सकते हैं बहुत सारा मेहनत लगता है इस आईसी में लगाने में। ठीक है, अब चलिए इसे हम बाहर से ही एक बार चेक कर लेते हैं, उसके बाद हम आपको जो है एम्पलीफायर चालू करके दिखाएंगे। ठीक है, तो यहाँ हम इसी तरह से रखेंगे और सभी तार को जो है दोस्तों अच्छी तरह से साइड करके रखना है, आपस में टच नहीं होने देना है। ठीक है, तो यहाँ इस तरह से हम तार को रख चुके हैं। अब चलिए हम बैटरी के साथ हम कनेक्शन करते हैं। ठीक है, ये छोटा बैटरी है, इसी में हम कनेक्शन कर लेते हैं। ठीक है, तो छोटा बैटरी में हम कनेक्शन कर चुके हैं, देख सकते हैं। ठीक है, इस बैटरी में हम कनेक्शन कर चुके हैं। ठीक है, अब चलिए यहाँ से पावर बटन को हम प्रेस करते हैं और देखते हैं पावर आ चुका है। देख सकते हैं हरा बत्ती जल रही है। अब चलिए हम वॉल्यूम को बढ़ा के देखते हैं और देख सकते हैं यहाँ बॉक्स से हमारी आवाज़ आ चुकी है, एफएम वाली आवाज़। ठीक है, तो इस तरह से जो है दोस्तों कार एम्पलीफायर की रिपेयरिंग कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपकी साउंड नहीं आ रही है तो आईसी को चेंज करके ज़रूर देख लीजिएगा। ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन था आप सबके लिए। अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत सारी मेहनत मुझे लगती है। और वीडियो को लाइक करते हुए चैनल को सब्सक्राइब करके और नोटिफिकेशन घंटी जो है उसे ऑल पर भी सेट कर लीजिएगा, क्योंकि आइंदा जब भी वीडियो अपलोड की जाएगी आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट ऐसे ही टॉपिक लेकर के, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो।